So question number 6, authorized capital of Mewada Limited Himmatnagar was divided in 4 lakh equity shares of rupees 10 each. Out of this, company issued 3 lakh equity shares. Amount called up per share was as under. See, what do we mean by authorized capital? Ab ye concept hum ek bar dekhe. Authorized capital means the share capital that company can issue during the lifetime of the company, that we can say. तो हमें ये authorized capital का अभी कुछ नहीं करना है, ये just आपको एक information दी हुई है कि भाई authorized capital इतनी है जिसका हमें कुछ काम नहीं है. हमें आगे क्या बोला है, issued capital is 3 lakh. So हमें यहाँ पे काम किसका है, issued capital का है, that is 3 lakh. 4 on application, 3 on allotment and 3 on final call. Company received applications for how many shares? 3,60,000 shares pe company ko applications receive hui hai. Excess applications were rejected and money paid thereon was refunded to the applicants. Ab all the sums due on allotment and final call were received in full except final call on 2000 equity shares held by Asha. Ab yahan pe hua kya hai ki ek shareholder aisa hai jisne hame final call pe paise nahi diye, baki sare shareholders ne hame paise de diye hai. Pass journal entries in the books of the company and also prepare equity share capital, that is okay, wo hum baad mein dekhenge, that portion will be done later on. So let us start our question. कंपनी ने इश्यू करे कितने शेयर्स, 3 लाख इक्विटी शेयर्स. कंपनी ने एप्लीकेशंस रिसीव कितनी करी है, 360 शेयर्स के लिए, 3,60,000 इक्विटी शेयर्स के लिए. तो हम एक्सेस मनी क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे, रिफंड कर देंगे और बाकी के 3 लाख के ऊपर क्वेश्चन करेंगे. ओके फाइन. क्वेश्चन नंबर 6, इश्यूड 3 लाख शेयर्स at 10 rupees, on application, on allotment and on call that we are supposed to see. 4, 3 and 3 are called upon. 4, 3 and 3. Application received is 3,60,000 shares. And there is one shareholder named Asha has not paid call money on 2000 shares. Now let us start the question with our first basic journal entry, that is bank account debit to equity share application account. Abhi as such sirf application ke paise mile hai aur kuch nahi hua hai. It will be what, 3,60,000 into 4, that is 14,40,000. ये हमने रिसीव करे, अब हम क्या करेंगे, इक्विटी शेयर कैपिटल. सो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट and two, whatever excess money we have received वो हम क्या कर देंगे, वापस कर देंगे. so the entry will be 60,000 shares पे 4 rupees we are going to repay them back, so 2,40,000 and here it will be 3 lakh into 4, 12 lakh, 14 lakh, 40,000. ये हो गई हमारी सबसे पहली एंट्री एप्लीकेशन की. एप्लीकेशन के पैसे आए और हमने कैपिटल अलॉट कर दी. नाउ व्हाट नेक्स्ट एंट्री वुड बी फॉर अलॉटमेंट ड्यू. सो द एंट्री विल बी इक्विटी शेयर अलॉटमेंट अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट. हाउ मच, 3 lakh into
3 rupee has been called upon, so 3, that is 9 lakh. And allotment mein toh kuch problem nahi hai, we have received the full amount in allotment. So the entry for the same will be bank account debit to equity share allotment account. How much? Same way, 9 lakh. As there is no change in the amount. Sare paise mil chuke hai, whatever we have called upon. Ab aati hai main entry. Jo hai final call ki. See friends, jab hum paise mangwayenge, we are not sure ki kitne log hame paise nahi dene wale. Hame koi idea nahi hai ki kaun jaake hame paise nahi dega kal. To hum as of now to sare paise mangwayenge and then we will see ki hame kitne paise receive nahi hote. So the entry will be equity share call account debit to equity share capital account. How much? 3 lakh into 3, that is 9 lakh. ये हमने मंगवाए 9 lakh, but अब जाके हमें पता चला कि भई 2000 shares पे तो हमें पैसे मिले ही नहीं है. So the entry would be, हमें कितने पैसे मिले हैं? Entry would be same bank account debit to equity share call account. But what amount that we have received is 3 lakh shares minus हमें 2000 shares पे पैसे नहीं मिले. We have done this type of tick mark. ये हमने इसलिए किया है ताकि हमें आगे जाके reference रहे कि ये 2000 shares पे call के पैसे हमें नहीं मिले हैं. So 3 lakh minus 2000, that is 2,98,000 into 3. 2,98,000 into 3. Why so? क्योंकि हमें 2000 shares पे पैसे नहीं मिले, तो कितने shares पे मिले? 2,98,000 पे मिले. So the amount received will be 8,94,000. This is one approach of doing this. दूसरा एक अप्रोच ये करने का क्या है, तो मैं ऐसा भी बोल सकती हूँ कि पैसे नहीं मिले हैं. इसका मतलब ये हुआ कि कॉल्स आर इन एरियर्स. इन एरियर्स मानी अभी तक एरियर्स में है, हमें पैसे मिले नहीं है. हमने मंगवाए तो सही पर एरियर्स हो गए, यानी हमें पैसे नहीं मिले. तो इसका एक और अप्रोच भी है क्वेश्चन करने का. ऑप्शन में हम ऐसी एंट्री भी पास कर सकते हैं, बैंक अकाउंट डेबिट कितने पैसे मिले हमें, 8,94,000. एरियर्स में कितने पैसे हैं, 6,000. सो कॉल्स इन एरियर्स अकाउंट डेबिट 6,000 टू इक्विटी शेयर कॉल अकाउंट 9 लाख. दिस इज द अनदर अप्रोच दैट वी कैन डू. दोनों तरीके से द क्वेश्चन विल बी राइट. आपके मार्क्स कहीं पे भी कटने वाले नहीं है. यू कैन आइदर फॉलो दिस एंट्री और दिस एंट्री, दैट इज टोटली ओके. बट यू कैन डू एनी ऑफ द थिंग्स, एनी ऑफ द ऑप्शन इज करेक्ट. सो करेक्ट. सो दिस इज हाउ अवर क्वेश्चन नंबर 6 हैज बीन डन. नाउ लेट अस स्टार्ट विथ क्वेश्चन नंबर 7. अब यहाँ पे कंपनी ने कितने इक्विटी शेयर्स इशू करे, 12 लाख इक्विटी शेयर्स इशू करे हैं और इसमें से एप्लीकेशन रिसीव हुई है 13,50,000 इक्विटी शेयर्स पे. अब अलॉट कितने करे हैं, 12 लाख ओनली. जैसे मैंने आपको बताया है, वी कैन नेवर एवर इशू मोर देन व्हाट वी हैव ऑलरेडी इशूड. यानी कि हमने 12 लाख अगर इशू करे और हमें एप्लीकेशन 20 लाख की भी मिलती है, तो वी कैन नेवर इशू मोर देन 12 लाख शेयर्स थ्रू दैट 20 लाख एप्लीकेंट्स. शेयर्स आर अलॉटेड और एक्सेस एप्लीकेशन हमने रिजेक्ट कर दी. अमाउंट कॉल्ड अप यहाँ पे क्या है, एप्लीकेशन 2.5, अलॉटमेंट 2.5, फर्स्ट कॉल 2 एंड फाइनल कॉल 3. ऐश्वर्या हु वाज अलॉटेड 960 शेयर्स कुड नॉट पे फर्स्ट कॉल एंड फाइनल कॉल मनी. वेर विनय हु वाज अलॉटेड 1200 शेयर कुड नॉट पे फाइनल कॉल मनी. एक ने जाके फर्स्ट एंड फाइनल पे पैसे नहीं दिए, दूसरे ने फाइनल पे पैसे नहीं दिए. अब धीरे धीरे यू विल सी द कॉम्प्लिकेशंस कमिंग अप कि भाई
पहले ऐसे था कि सारे लोग हमें पैसे दे देते थे, तो इट वॉज ईजी टू अंडरस्टैंड, ईजी टू मेक जर्नल एंट्री. अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे जाके शेयर होल्डर्स आर नॉट पेइंग अस द मनी. आगे जाके ऐसा होगा कि भाई शेयर होल्डर्स पे भी नहीं कर रहे हैं, फिर हम उसके शेयर्स भी ले रहे हैं और रीइश्यू कर रहे हैं. तो धीरे धीरे वी विल सी द कॉम्प्लिकेशंस इन द सम्स. ऐश्वर्या एंड विनय हैड पेड देयर एरियर्स अमाउंट टू कंपनी आफ्टरवर्ड्स. कंपनी को आफ्टरवर्ड्स उन लोगों ने पैसे दिए, पर जब मंगवाए तब पैसे नहीं दिए. पास नेसेसरी जर्नल एंट्रीज. चलो तो सबसे पहले हम अपना जो स्टैंडर्ड है वो एक बार लिख ले प्रॉपरली. इश्यूड कितने हैं, 12 लाख शेयर्स एट 10 पर शेयर. एप्लीकेशन के टाइम पे 2.5, अलॉटमेंट पे अगेन 2.5. First call it is 2. Let me just reconfirm the same. Uh-huh, 2. And final call it is 3. Company has received how many number of applications? The applications received by the company is 13,50,000 shares. और इसमें भी क्या हुआ है, तो first and final call पे, यानी कि अपनी standard जो method है first and final call पे 960 shares पे we haven't received any money. And again final call पे 1200 शेयर्स पे वी हैवंट रिसीव्ड एनी मनी. वी आर सपोज टू डू सच काइंड ऑफ वर्किंग सो दैट आगे जाके जब हम जर्नल एंट्री पास करें तो हमें कोई भी इश्यू ना आए. नाउ लेट अस स्टार्ट विथ अवर बेसिक जर्नल एंट्री. फर्स्ट इज एज यूजुअल बैंक अकाउंट डेबिट. टू, इक्विटी शेयर एप्लीकेशन अकाउंट. How much? 13,50,000 into 2.5, that comes to 33,75,000. इतने पैसे as of now company has received. Now second entry would be equity share application account debit to equity share capital account to bank account. क्योंकि हमने जो excess amount receive करी है वो हम क्या कर देंगे, refund कर देंगे. So the entry will be like this, 1,50,000 into 2.5, that is 3,75,000, and here it will be 12,00,000 into 2.5. So it will be 30,00,000. So here again 33,75,000. This is your first application ka basic entries. Now third entry will be same as usual. Allotment ko hum due karenge. So the entry will be equity share allotment account debit to equity share capital account, that is what allotment due. So the entry will be 12,00,000 into 2.5, that is 30,00,000. Allotment mein kuch problem hai, let us check the working note. Working note dekhenge easily samajh mein aa jayega ki nahi allotment ke aage koi tick mark nahi hai, yani hame allotment ke sare paise receive ho chuke hai. So the entry will be bank account debit to equity share allotment account. As we have received the full amount, it will be same, that is 30,00,000 and 30,00,000. Now first call due karenge, equity share first call account debit to equity share capital account.
कितने ड्यू करेंगे, इट विल ऑलवेज बी जितने इश्यू करे उतने, यानी कि 12 लाख इंटू 2, 24 लाख। अब हमने 24 लाख ड्यू तो कर लिए, पर लेट अस सी यहाँ पे टिक मार्क है, इसका मतलब क्या कि हमें 960 शेयर्स पे 2 रुपए रिसीव नहीं हुए हैं। सो द एंट्री फॉर द सेम विल बी बैंक अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल अकाउंट। कैसे करेंगे यहाँ पे हम एंट्री, 12 लाख माइनस 960 इंटू 2 रुपीज, सो द अमाउंट रिसीव्ड विल बी 23,98,080। यहाँ पे मैंने कॉल्स इन एरियर्स वाला ऑप्शन नहीं किया, इन लास्ट सम वी हैव डन द सेम, सो यू कैन डू इन बोथ द वेज, इट इज टोटली फाइन। अगर आप 960 into 2 करके अगर लिखते हो यहाँ पे, तो योर एंट्री विल बी बैंक अकाउंट डेबिट 23,98,080, कॉल्स इन एरियर्स अकाउंट डेबिट 1,920 टू इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल अकाउंट 24 लाख। सो इट विल बी सेम एज सच, देर इज नो चेंज, सिर्फ कॉल्स इन एरियर्स बीच में आ जाएगा, पर हम यहाँ पे सिंपलर ऑप्शन ही कर रहे हैं। देन नेक्स्ट एंट्री विल बी अगेन सी, अब हमें 960 शेयर्स पे पैसे तो नहीं मिले, पर फिर भी जब हम फाइनल कॉल करेंगे तो मंगवाएंगे पैसे। तो क्वेश्चन में आ रहा है इसके भाई 960 पे फर्स्ट कॉल के ही पैसे नहीं मिले हैं, तो हम फाइनल कॉल के पैसे मंगवाए ही क्यों, ड्यू ही क्यों करें। द रीज़न, द आंसर इज कि अगर आज मैं एक सिंपल एग्जाम्पल, तो मोबाइल बिल है, मैंने 1 महीने का नहीं भरा, तो सीधा फ़ोन बंद नहीं होता। दे आर गिविंग अस द नोटिस कंटिन्यूस बेसिस पे कि आप नहीं भरोगे तो बंद हो जाएगा, बंद हो जाएगा, बंद हो जाएगा। दे हैव नॉट ऑल ऑफ अ सडन डिसकंटिन्यूड डूइंग सेम। सो सेम वे हमें मंगवाने हैं, सेकेंड कॉल पे भी, फाइनल कॉल पे भी पैसे मंगवाएंगे तो सही, हम अभी सिर्फ नोटिस दे रहे हैं कि भाई आप पैसे दे दो, पैसे दे दो। अगर नहीं देंगे और एट द एंड अगर हमें फोर फीचर करना है, तो उसके लिए भी विल सेंड द नोटिस, पर एज ऑफ नाउ हम मंगवाएंगे तो सही सारे पैसे। सो द एंट्री फॉर अमाउंट ड्यू फॉर फाइनल कॉल विल बी इक्विटी शेयर फाइनल कॉल अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट 12 लाख इंटू 3, दैट इज 36 लाख। और अब यहाँ पे देखे वर्किंग में, तो हमें क्लियरली दिखेगा कि भाई 960 पे तो नहीं मिले, साथ साथ में और 1200 शेयर्स पे हमें पैसे नहीं मिले हैं, यानी कि नहीं से 2160 शेयर्स पे आई हैवंट रिसीव्ड द मनी। सो द एंट्री विल बी बैंक अकाउंट डेबिट टू इक्विटी शेयर फाइनल कॉल अकाउंट हाउ मच, 12 लाख माइनस 960 पे तो नहीं मिले, माइनस 1200 इंटू सॉरी 3 रुपीज़ है, सो 12 लाख माइनस 960 माइनस 1200 इंटू 3, सो द अमाउंट विल बी 35,93,520। वी हैव रिसीव्ड व्हाट, दिस मच अमाउंट। अगर आप कॉल्स इन एरियर्स लिख रहे हो, तो हियर ऑल्सो बैंक अकाउंट डेबिट, कॉल्स इन एरियर्स अकाउंट डेबिट 6,480 टू इक्विटी शेयर फाइनल कॉल अकाउंट, जितना डिफरेंस है वो हमें कॉल्स इन एरियर्स में डालना है। अब ये वाले क्वेश्चन में यहाँ पे आंसर खत्म नहीं हो जाता, यहाँ पे हमें क्या बोला है कि बाद में आफ्टर वर्ड्स दे हैव गिवन अस द मनी, तो पैसे आए तो हमें वंस अगेन पैसे की एंट्री करनी पड़ेगी। सो द एंट्री फॉर द सेम विल बी बैंक अकाउंट डेबिट टू, किसके पैसे आए, फर्स्ट कॉल के आए, सो इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल अकाउंट। हाउ मच, कितने फर्स्ट कॉल में एरियर्स में थे, 960 इंटू 2 यानी 1920,
Let me use a different color pen. 1920. 2. Equity share, final call account. कितने arrears में थे? 6480. So what amount that you have received now is 8400. If you are using calls in arrears words, तो आपको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे? ये दोनों जो मैंने लिखे हैं, first call and final call, उसकी जगह और option में you will write like this, bank account debit 8400 to calls in arrears account 8400. This is how you are supposed to do the calculation when you have not received the money on multiple calls, first and final call like this. I hope you have understood the concept of calls in arrears. When the amount, when you are not receiving any amount on some shares on particular call, hame kaise entry karni hai. I hope your this portion is clear. Thank you.